यार दवाइया कराए ना एक्सरो करवाए ने वहाँ तो साला कुछ निकला ना आए देखो चाहे अरे निकलवा क्या करत हो यार तू तो एकदम से उड़ जात हो। अरे तो यार खसिया वही नहीं सही बा बताओ कैसे सही हुई बाऊ कौन मेरे दवाई करी सी पता नहीं बाऊ तो तू जानो कौन मेरे करी सी। ए यार तू हम हवा कहाँ चला गए उतरो बाऊ। अरे बप्पा तो हरा वाला लगा एकदम चलाता है। रुका रहो खासे ना रुका रहो बस ये 1 मिनट। चलो तुम्हार पकड़े आनी अब तू कहूँ भी जाओ तुम्हें छोड़ बनाई। अरे कहाँ गए कपड़ा छोड़ का है बप्पा अरे हमारा गोदिया में आई गए अरे तूर दियो कहाँ उड़ी जाए तो कौन खांसी हो कौन दवाई तो हर कराई हमें कहीं नहीं ठिका थे खसिया अब हम का जानी अरे मैं कहाँ चला गए उनके हम कवन दवाई कराई बहु कवन दवाई कराई। अरे अरे माफ कर दे माफ कर दे चला आए उड़ी का है खड़ा हो गलती से लग गए पापा। चलो तुम्हारा दवाई करवाई। चलो ऐसा है कि ऐसा उतर चलो तुम्हारा घरे बैठा दी तुम्हार खसिया तो मैं पकड़ परेशान कर रहा है। कहाँ गए पापा? अरे हरिया वहीं कहाँ टंगिया फाड़ के खड़ा हो। उतरो चलो आराम से चढ़ो कहाँ चला जात हो यार। चलो सर्दी आएगे हुआ वो और तुम्हें हम कौड़ा तपाई दी ठीक है। हाँ कहाँ गए बैठो यार गोड़ा निकालो फंसाया आओ निकालो आओ बैठो अरे गणिया ना सेको मुहा सेको आइडिया करो एक तो धुआं लागत है। ओहो चला गए बैठो बहुत खसिया नहीं बैठो कौड़ा तापो करे बाद कुछ हुई। अरे ऊपरा कहाँ बैठ गया उतरा पप्पा तू हूँ यार ये बैठो खा दे दो ये टेबलेट और खा दे। हाँ दवाइया पर खवाई तभी कुछ खाए तो लियो ले चल घर में सुता दे। नहीं बैठो तापो पहले थोड़े का। अरे वहाँ कहाँ चला गए चलो भाऊ तुम्हें घर ही दवाई खवाई दी तुम्हें। चलो बैठो खटिया बापा तुम्हें अब दवाइया खवाई दी। अरे वहाँ कहाँ बैठ गए हो यार दो तो साइकिल चलाओ कि उम्र में शौक लगा बैठो दवाइया कहाँ गए हो? अरे ऊपरा कहाँ गया अब तू वहीं रहा अरे